ସମସ୍ତ ଭାଇ ଭଉଣୀଙ୍କୁ ଆମର ଏହି ଏସିପିର ତୃତୀୟ କାଳାଂଶରେ ସ୍ୱାଗତ। ତ ଏଠି ଆମେ କାର୍ବନ ଓ କାର୍ବନ ଯୌଗିକ ବିଷୟରେ ଲାଷ୍ଟ ଦୁଇଟି କାଳାଂଶ ଅଲରେଡ଼ି ଡିସ୍କସନ୍ କରା ହେଇଯାଇଛି। ତ ଏ ଯେଉଁ ଥାର୍ଡ ପାର୍ଟରେ ତ ଆମେମାନେ ଦେଖିବା ଯେ କାର୍ବନର ତ ଲାଷ୍ଟ ଯେଉଁଟା ଦେଖିଥିଲୁ ଯେମିତି କାର୍ଟିନେସନ୍ ୟା ଚତୁଃସଂଯୋଜ୍ୟତା, ତ ମାନେ କେଉଁ ସବୁ ଗୁଣ ପାଇଁ କାର୍ବନ ଆଜି ଏତେ ସଂଖ୍ୟକ ଯୌଗିକ ତିଆରି କରିଛି, ଇଏ ଅଲରେଡ଼ି ଡିସ୍କସନ୍ ହେଇଯାଇଛି ଲାଷ୍ଟ କ୍ଲାସ୍ରେ। ତ ଆଜି ଆମେ ଦେଖିବା ଯେ କାର୍ବନର ଯେଉଁ ପୃକ୍ତ ଅପୃକ୍ତ କାର୍ବନ ଯୌଗିକ ରହିଅଛି, ଓକେ, ତା ବିଷୟରେ ଦେଖିବା। ତା ପୂର୍ବରୁ ପ୍ରଥମେ ଆମେ ଆଉ ଗୋଟେ ବିନ୍ଦୁଟି ଏଠି ଜାଣିନେବା, ଗୋଟେ ପଏଣ୍ଟ ହେଲା। ତ ଏ ହେଲା ଜୈବ ଯୌଗିକ ବିଷୟରେ, ଓକେ। ତ ଜୈବ ଯୌଗିକ କାହାକୁ କୁହାଯାଏ, ତ ବା ଜୈବ ଯୌଗିକ କ'ଣ? ତ ଦେଖ, ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ପୂର୍ବ କାଳରୁ ଯେତେବେଳେ କାର୍ବନ ଯୌଗିକର ମାନେ ପ୍ରାକୃତିକ ମାନେ ଜଣା ଥିଲା ଯେ ପ୍ରାକୃତିକ ପଦାର୍ଥରୁ ହିଁ କାର୍ବନ ମାନେ ଯୌଗିକ ଗୁଡ଼ିକ ନିଷ୍କାସନ କରାଯାଉଥିଲା, ଇଏ ଧାରଣା ଥିଲା। ତ ଏହିସବୁ କାର୍ବନ ଯୌଗିକ ବା ଜୈବ ଯୌଗିକ କେବଳ ଜୀବନ୍ତ ପଦାର୍ଥ ଭିତରୁ ଯେହେତୁ ପ୍ରସ୍ତୁତ ହୋଇପାରେ, ଅର୍ଥାତ୍ ଏଗୁଡ଼ିକ ସଂଶ୍ଳେଷଣ ପାଇଁ ଜୀବନ ଶକ୍ତି ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଆବଶ୍ୟକ ବୋଲି ପ୍ରଥମେ ସ୍ୱୀକାର କରାଯାଉଥିଲା, ୟା ଧରା ହୋଇଥିଲା ଯେ ପ୍ରଥମେ ଲୋକମାନଙ୍କର ବିଶ୍ୱାସ ଥିଲା ଯେ ଯେତେ ବି ଜୈବିକ ଯେମିତିକି ୟୁରିକ୍ ଏସିଡ୍ ହେଲା, ଇଏ ୟୁରିନ୍ରୁ ମୂତ୍ରରୁ ବାହାରେ, ସେମିତି ତୁମମାନଙ୍କର ଯେଉଁଠି ସାଇଟ୍ରିକ୍ ଏସିଡ୍ ରହୁଛି ଫଳମାନଙ୍କରୁ ବାହାରିଥାଏ, ସେମିତି ତୁମମାନଙ୍କର ଏପଟେ ରହିଲା ଫର୍ମିକ୍ ଏସିଡ୍, ଇଏ ପିମ୍ପୁଡ଼ିମାନଙ୍କରୁ ନହେଲେ ମହୁମାଛିରୁ ଏସବୁରୁ ବାହାରିଥାଏ, ଏସବୁ ବି ମାନେ କାର୍ବନର ଯୌଗିକ ସବୁ। ତ ଏଇ ପ୍ରକାର ଆଉ ଆମେ ତ ଜାଣିଛୁ କାର୍ବନ ଆମ ବଡ଼ିର ୟା ମଣିଷ ଜୀବନ୍ତ ବସ୍ତୁକୁ ଦହନ କଲେ ବି ସେ କାର୍ବନରେ ପରିଣତ ହୋଇଯାଏ। ତ ଏ ପ୍ରକାର ଲୋକମାନଙ୍କର ଗୋଟେ ଧାରଣା ଥିଲା ଯେ କାର୍ବନର ଯେଉଁ ଯୌଗିକ ସବୁ କେବଳ ଜୀବନ୍ତ ବସ୍ତୁରୁ ମିଳିଥାଏ ହେଲା, ବା ତା ପାଇଁ ଜୀବନ ଶକ୍ତି ଆବଶ୍ୟକ। ତ ଫେଡ୍ରିକ୍ ବୋଲର୍, ଓକେ, ତ ଇଏ ଫେଡ୍ରିକ୍ ବୋଲର୍ 1828ରେ ହେଲା ଇଏ ଏମୋନିୟମ୍ ସିଆନେଟ୍ରୁ ୟୁରିଆ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରି ଏ ମାନେ କନସେପ୍ଟଟାକୁ ସେ ଖଣ୍ଡନ କରିଥିଲେ ୟା ତାକୁ ଡିସପ୍ରୁଭ୍ କରିଥିଲେ। ତା ମାନେ ୟୁରିଆ, ଏ ଯେଉଁ ୟୁରିଆଟି ରହିଅଛି, ଏ ୟୁରିଆ ବି ଆକ୍ଚୁଆଲି କାର୍ବନର ଜୈବ ଯୌଗିକ ମାନେ ଯୌଗିକ, ତ ଯାହାକି ସେ ସିଆନାଇଟ୍ରୁ ବା ଏମୋନିୟମ୍ ସିଆନାଇଟ୍ରୁ, ଏଠି ଏମୋନିୟମ୍ ସିଆନାଇଟ୍, ଏଠି ମୁଁ ସଙ୍କେତ ବି ଲେଖିଦେଇଛି, ଏଠି ଦେଖିପାରୁଥିବା, ଇଏ ହେଲା ଏମୋନିୟମ୍ ସିଆନାଇଟ୍, ତାକୁ ତାପ ପ୍ରୟୋଗ କଲା ପରେ ଇଏ ପ୍ରସ୍ତୁତ ହେଇଛି ଏମୋନିୟମ୍ ମାନେ ଇଏ ୟୁରିଆ, ଏଠି ଏ ହେଲା ୟୁରିଆର ସଙ୍କେତ। ତ ଏ ପ୍ରକାର ୟୁରିଆ ପ୍ରସ୍ତୁତ ହେଇଛି। ତ ଇଏ ପ୍ରଥମେ ଫେଡ୍ରିକ୍ ବୋଲର୍ ଏହାକୁ ଲ୍ୟାବ୍ରେ ପ୍ରିପେୟାର କରିକରି ଇଏ ଯେଉଁ ଉକ୍ତିଟି ଥିଲା ଯେ କେବଳ କାର୍ବନ ଯୌଗିକ ଖାଲି ଜୈବ ବସ୍ତୁରୁ ବା ଜୀବନ୍ତ ବସ୍ତୁରୁ ହିଁ ବାହାରିବ, ଏହାକୁ ସେ ମାନେ ବ୍ରେକ୍ କରିଥିଲେ ପ୍ରମାଣକୁ, ଓକେ। ତ ତାପରେ ଜୈବ ରାସାୟନିକ ବିଜ୍ଞାନ କହିଲେ ଜୀବନ୍ତ ବସ୍ତୁକୁ କୁହାଉଥିଲା ଏହା ପୂର୍ବରୁ ହେଲା, କିନ୍ତୁ ଇଏ ଫେଡ୍ରିକ୍ ବୋଲରଙ୍କ ଇଏ ଏକ୍ସପେରିମେଣ୍ଟ ପରେ, ଓକେ, କ'ଣ ହେଲା? ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏବେ ସମସ୍ତଙ୍କ ଧାରଣା ଆସିଗଲା ଯେ ଏହାକୁ ଯୌଗିକକୁ ବିଜ୍ଞାନଗାରରେ ତିଆରି କରାଯାଇପାରୁଛି, ଓକେ। ତେଣୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଜୈବ ରସାୟନ ବିଜ୍ଞାନର ସଂଜ୍ଞା ବଦଳିଛି ଏବଂ ଏହାକୁ କାର୍ବନ ଯୌଗିକର ବିଜ୍ଞାନ ବୋଲି କୁହାଯାଉଛି। ପ୍ରଥମେ ଏହାକୁ ଜୈବ ଯୌଗିକ କହୁଥିଲା, ଏ କୁହାହେଉଥିଲା, ବର୍ତ୍ତମାନ ଏହାକୁ ଆମେ କହୁଛୁ କାର୍ବନ ଯୌଗିକର ବିଜ୍ଞାନ। ଆଉ ତା'ର ଗୋଟେ ପୁରା ଟପିକ୍ ବି ଅଛି, ପ୍ଲସ୍ ଟୁ ମାନଙ୍କରେ ବି ବହୁତ ପୁରା ଭାଷ୍ଟ ଟପିକ୍ ଗୋଟେ ହେଲା, ମାନେ କାର୍ବନ ଆଉ ତା'ର ଯୌଗିକ ହେଲା, ଏହାକୁ ଆମେ ହାଇଡ୍ରୋକାର୍ବନ ବି କହୁଛୁ। ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ ଆଉ ଖାଲି କାର୍ବନ ଭିତରେ ଯେଉଁ ବଣ୍ଡିଂ ହୋଇଥାଏ ତାକୁ ବି ପୁରା ଗୋଟେ ପୁରା ଚାପ୍ଟର ରହିଅଛି। ତ ଏଇ ପ୍ରକାର ଗୋଟେ ବହୁତ ବଡ଼ ଚାପ୍ଟରଟା, ତ ଏଇ ତା'ର ଗୋଟେ, ତ ସେଇ ପ୍ରକାର ଏହାରକୁ କାର୍ବନ ଯୌଗିକର ବିଜ୍ଞାନ ବୋଲି ବର୍ତ୍ତମାନ କୁହାହେଉଛି। ତ ଆମେ ଆଗକୁ ବଢ଼ିବା, ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଦେଖିବା ଯେ ପୃକ୍ତ ଏବଂ ଅପୃକ୍ତ କାର୍ବନ ଯୌଗିକ। ମୁଁ ଅଲରେଡ଼ି ଲାଷ୍ଟ କ୍ଲାସ୍ରେ ଇଏ କୁହାହେଇଛି ଯେ ପୃକ୍ତ କାର୍ବନ ଯୌଗିକ କାହାକୁ କୁହାଯାଏ, ଅପୃକ୍ତ କାର୍ବନ ଯୌଗିକ କାହାକୁ କୁହାଯାଏ। ତ ବହିରେ ତା'ର ବହୁତ ଗୁଡ଼ା ଉଦାହରଣ ଦେଇଛି, ପୃକ୍ତର ଉଦାହରଣ ଦେଇଛି, ଅପୃକ୍ତର ଉଦାହରଣ ଦେଇଛି, ଆଉ ବହୁତ ବହିରେ ବହୁତ କଥା ଦିଆହେଇଛି। ତ କିନ୍ତୁ ଆମେ ଟିକିଏ ଏଠି କାର୍ବନ ଚାପ୍ଟରକୁ ମୁଁ ଟିକିଏ ମୋଡ଼ିଫାଏ କରିବି, ତ ଆମେ ବହି ହିସାବରେ ଟିକିଏ ଯିବା ନାହିଁ, ଏଠି ମୁଁ ଟିକିଏ ବହିରୁ ଟିକିଏ ଚେଞ୍ଜ କରିକରି ମୁଁ ମୋ ହିସାବରେ ବୁଝାଇ ଦେଉଛି, ବିକଜ୍ ଆମେ ଯଦି ବହି ହିସାବରେ କଲେ ଇଏ ବହୁତ ମାନେ ଟାଇମ୍ ବି ଲାଗିବ ଆଉ ଟିକିଏ କନଫ୍ୟୁଜନ୍ କ୍ରିଏଟ୍ ହେଇଯିବ ହେଲା।
तो सेथिपे आमे टिके बहीरु मो हिसाब रे पढ़ी दउछ त माने बही भितरु से से माने पॉइंट सब को खोजी करी तमे देखि दे पारिबो तमे बही रे भी सेम से जिनिसटा थिबो किंतु टिके मो हिसाब रे सिक्वेंस रे पढ़ी दउछ आउ एठी आमे टिके इंग्लिश को टिके इम्पोर्टेंस देबा कारण एठी कार्बन जोगी करे मेनली आमे इंग्लिश वर्ड टी ज्यादा यूज हेबो कारण कार्बन रो नेमिंग पई सेटा दरकार पड़े तो सेथि पई आमे टिके इंग्लिश रे भी टिके टिके बुझि नेबा तो ठीक अच्छे तो अभी आम स्टार्ट करवा तो ये जमी पृक्त और अपृक्त कार्बन जौगिक लिखाई तो आम जमी देखिपार्थवा मैंने पृक्त कहले सैचुरेटेड आउ अपृक्त कहले अनसैचुरेटेड तो ये प्रकार दुई प्रकार आम शब्द प्रयोग करवा तो प्रथम आम टे हाइड्रोकार्बन मानक कैटेगोराइज जाणीदे तो ये हाइड्रोकार्बन कहले हाइड्रोजेन आउ मेनली कार्बन आउ सहित हाइड्रोजेन रंध को बुझा जाए तो आम से हिसाब से ये मैंने कार्बन जौगिक भी कही पारिबा किंतु मुख्यतः आम लास्ट क्लास कही कार्बन प्रायत तो हाइड्रोजन सहित तो ही तार बहुत मानने बंडिंग करें और ता बाद रे अन्य मैंने भी आसिक मिसी था तो से सिंपल इटी हेडिंग कर दे जे हाइड्रोकार्बन बोलिकी तो डोंट कन्फ्यूज है तो ये कार्बन जौगिक ही धरा जाऊ तो ये हाइड्रोकार्बन बर्तमान हाइड्रोकार्बन मन रही था हाइड्रोकार्बन को फिर मु आगो प्रथमे कैटेगोराइज कर देबी ये कैटेगोरी डायग्राम टी तमनकर बहुत इंपोर्टेंट ओके तो ए चैप्टर पूरा आज टोटल टॉपिक ही इंपोर्टेंट तो ताको पूरा पिन पॉइंटेड मन रख आ पूरा खाता रे ठीक से लिखिबो ओके तो हाइड्रोकार्बन देखि परथवा दुई भाग रे डिवाइड हला ओके प्रथमे हला तमनकर एलिफेटिक ए प्रथमटा हला एलिपैथिक हला और जोटा के आमे ओपन चेन कहूँ तो ये एलिपैथिक जोटा रहला जेंति इटि ओपन चेन कहले आम कौ टाइप रहिबो इटि देखि परथिबा जे कार्बन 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 देखि परजो गोटे कार्बन साइड रोड कार्बन साइड रोड कार्बन साइड रोड ए प्रकार कार्बन कार्बन समस्तंकर मझिरे गोटे गोटे गार दिया हिची ता माने सिंगल बॉन्ड तो ए प्रकार कार्बन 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 जोड़ी हिगिरी गोटे चेन हेबो दैट मीन्स ए कार्बन जाइगिरी पुणी ए कार्बन सहित मिसिबो नाही माने ती सर्किल टाइप रो हेबो नाही ए प्रकार ओपन चेन रहिबो या तो इठी ब्रांचिंग भी हो पारे ए पटे आ गोटे कार्बन जाइगिरी इयाडु आ गोटे ब्रांच बाहरी पारे तो ब्रांचिंग हो पारिबो या ए प्रकार लंबा होगी थोर रहिबो जोटा के आम हला एलिपैथिक या ओपन चेन कहूँ ओके देन आम मानकर आसला साइक्लिक या ताको आम क्लोज चेन कहूँ तो सिंपल हाइड्रोकार्बन दुई भाग रे गोटे ओपन चेन गोटे क्लोज चेन ओपन चेन एलिपैथिक या ओपन चेन आउ क्लोज चेन साइक्लिक हला बा हम क्लोज चेन कहूँ तो ये साइक्लिक कहले के हला देखो ए ए डायग्राम टा देख ये तुम मानक गोटे सैंपल डायग्राम मुझे देखुची देख ये गोटे कार्बन रहा पुणी या सहित ये गोटे बंध है गोटे कार्बन पुणी गोटे कार्बन फेर पुणी गोटे कार्बन फेर कार्बन देखि पार्थवा तो कार्बन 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 गोटे गोटे राउंड सेप या गोटे मैंने क्लोज हो जाए तो ये गोटे कार्बन होकर एमती मिसी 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 पुणी जाकर कार्बन रे ही जोड़ी तो ये प्रकार क्लोजिंग एरिया रहला माने ताको आमे क्लोज चेन कहूँ वेरी सिंपल ये आम बुझे किसी असुविधा हो नथिबो तो बर्तमान आम आसवा ओपन चेन तो ये जो ओपन चेन बा एलिपैथेटिक को आम फेर डिवाइड कराऊ दुई भाग रे ओके तो एलिपैथिक दुई भाग रे फेर डिवाइड हेबो गोटे हला सैचुरेटेड हला जहाँ आम पृक्त कार्बन कहता सैचुरेटेड बा पृक्त कार्बन जौगिक ताकू आम आल्केन भी कही था पाराफिन भी कहा जाए था आउ से सब सिंगल बॉन्ड थाए या एक बंध रहा कार्बन कार्बन भितरे गोटे ही बंध रही भल से बुझी था हला ताहले एलिपैथिक ओपन चेन को दुई मैंने दुई प्रकार डिवाइड हो पारे गोटे हला सैचुरेटेड जोटा पृक्त ताको आम एल्केन कहचो हला आल्केन आउ तार पाराफिन कहा जाए या आम सिंगल बॉन्ड से रही थाए देन सेकेंड सेकेंड है यस जापार दैट इज अनसैचुरेटेड तो अनसैचुरेटेड या ताको आम अपृक्त कही था अपृक्त कार्बन जौगिक आउ ये अपृक्त कार्बन जौगिक को फेर पुणी दुई भाग में विभक्त करा जाए तो सिंपल लॉजिक बुझी पार हला तो एलिपैथिक ओपन चेन को दुई भाग रे व्यक्त कराला गोटे हला पृक्त एंड देन अपृक्त पृक्त कहले सिंगल बॉन्ड बा आल्केन शब्द लगे आ पाराफिन कहा जीवो बट पाराफिन एटा तुम मन रखे दरकार नहीं तुम खाली एतकी जानो इडी जे सिंगल बॉन्ड आउ आल्केन कहा जीवो ओके पृक्त को देन अपृक्त को फिर दुई भाग रे व्यक्त कराई छे देखिबा एटा देखि पारछो दुई भाग फेर हला तो किए किए
प्रथमटा हला आल्किन इएनि लागिबो देखो एठी आल्क एनि लागिछि ए एल के एनि एठी लागला ए एल के इएनि एठी इएनि लागिबो जोटा कि ओलिफाइन कहा जाए तो ये ओलिफिन ए ओलिफिन ए ओलिफिनटा फेर ताकू कहा जाए डबल बॉन्ड तमने ओलिफिन मन रखबार दरकार नहीं या पाराफिन दरकार नहीं तुम सिंपल खाली एति मन रख जे एखाल तुम जानवापी कहा तो ये मेन है ये आल्किन ये इएनि लगे ये एन आल्केन ये आल्किन इएनि ये डबल बॉन्ड रैट मीन अपृक्त कार्बन यौगिक डबल बॉन्ड रही जो सेकेंड्रे आम देखिपा आल्काइन है तो ये सेकेंड जोटे मैंने डिवाइड है ये ट्रिपल बॉन्ड रही दैट मीन सिंपल वे कहले डबल बॉन्ड एंड ट्रिपल बॉन्ड ए दुईटी जाक अनसेचुरेटेड बा अपृक्त हाइड्रोकार्बन रे ए प्रकार रही था तो जोटा ट्रिपल बॉन्ड हो आल्काइन कहवा वाई एनिस ये लगे आल्क है सिंगल बॉन्ड रे एनि डबल बॉन्ड रे इएनि ट्रिपल बॉन्ड रे वाई एनि लगे है आल्काइन तो ये प्रकार इतकी हैला एलिपैथिक सबू बा ओपन चेन रतकी गुड़ा भाग है बर्तन आम आसवा साइक्लिक बा क्लोज चेन को जीवा साइक्लिक रे एठी देखि परतवा साइक्लिक को फेर मोर रहता साइक्लिक को फेर दुई भाग रे भाग करा होचे प्रथम टे आमे कहूँ एलिसाइक्लिक ओके आउ गोटे जोटा रहिला एटा हला एरोमेटिक ओके यार विषय भी आमे डिस्कशन करिबा बुक रे अछि हला तो एलिसाइक्लिक कौन आउ एरोमेटिक कौन ये आमे पछरे डिस्कशन करिबा तो फास्ट आमे आसी जिबा एलिपैथिक रो ओपन चेन को प्रथम आम डिस्कसन को आनिबा पूरा ओपन चेन प्रथम डिस्कसन करा जिवो आई थिंक ए वीडियो रे खाली ओपन चेन ही अछि तापर आम परे जाइकरी क्लोज चेन विषय नेक्स्ट आउट वीडियो रे देखिबा तो सिंपल ए डायग्राम वेरी इंपोर्टेंट डायग्राम ए पूरा बने नै थबो खाता रे सो एबे आम स्टार्ट करिबा तो ये देखो तो इठी स्टार्ट करे पूर्व प्रथम पूरा ओपन चेन रो पूरा सब जक कांसेप्ट को आगे बुझि नेबा तो ओपन चेन हला को आम दुई प्रकार भाग करूँ टिके खाली ओपन चेन को ही तुमको आउ थ फर्मूला वाइज देखे दूची तो ये है सैचुरेटेड बा प्रुक्त आउ गोटे अनसेचुरेटेड बा अपृक्त बर्तमान सैचुरेटेड को फेर कहा जाए इटि आल्केन ये शब्द लगे आल्क एनि जोटा सिंगल बॉन्ड थी आउ नेक्स्ट आसला अनसेचुरेटेड बा अपृक्त को सेमती गोटे भाग कराला आल्किन इएनि आल्किन हला जोटा डबल बॉन्ड थी आ गोटे अपृक्त को आ गोटे भाग कराला आल्काइन वाईएनि जोटा ट्रिपल बॉन्ड थी ओके सिंपल एतक बुझीपार्थिबा ओके देन एबे आसी जाओ आल्केन एठी आमे मूल शब्द पाइबा एठी आमर इम्पोर्टेंट हला एनि सिंपल फर्मूला मन रही था सिंगल बॉन्ड एनि ए एनि एथिपई मु गुरुत्व दउची कारण एटा नामकरण करने काम आसो आम जिते बेले भी गोटे कार्बन यौगिक को नामकरण करवा हाइड्रोकार्बन तो से समय आम ये नाटा को मन रखा पड़ो तो ये एनि तो ये ये जगार आसीज येस इएनि डबल बॉन्ड रे आउ ट्रिपल बॉन्ड रे येस वाई एनि तो ये प्रकार सिंगल बॉन्ड एनि इएनि एंड वाई एनि ओके मन के रखा देख एनि एनि सब कमन जीव अल्फाबेटिक ऑर्डर आम जानूँ प्रथम ए आसे तापर ई आसे देन वाई आसे तो से हिसाब से तुम सिंपल मन रखा प्रथम ए एनि आसो देन इएनि देन वाई एनि ए वाई एतक खाली मन रखार अच्छे ओके देन तो आम आसवा एनि तो जिते सिंगल बंध जिते एनि थी जेहेतु ये मुझे ये सब आम ऊपर हेडिंग कौन थी हाइड्रोकार्बन दैट मीन हाइड्रोजेन और कार्बन को ही ये मुख्य गुरुत्व दि जाए एक्चुअली आम पूरा बहर चैप्टर ना बदलेबार कथा ये कार्बन यौगिक न देकरी एक्चुअली चैप्टर ना हाइड्रोकार्बन दे आगे बेटर होता था तो से जहा हो बही जहाँ दिखाई तो आम तो पढ़ा तो ये हाइड्रोकार्बन दैट मीन ये जो हाइड्रोकार्बन रे जोठी सिंगल बॉन्ड थी एनि यार गोटे फर्मूला अच्छे तो फर्मूला को आम मन रखा देख इटी कार्बन आउ हाइड्रोजन भितर ये प्रकार गोटे रिलेसनशिप रही जेहतु हाइड्रोकार्बन कार्बन आउ हाइड्रोजन र तो ये देख सी एन सी फॉर कार्बन एच फॉर हाइड्रोजन तो सी जदि एन संख्यक जदि कार्बन हुए ताहले एच रे केतोटी हाइड्रोजन हो पार से कार्बन को लेकर केतोटी हाइड्रोजन बंध करेंगे टू एन प्लस टू तो सिंपल फर्मूला है टू एन प्लस टू सपोज मुझे गोटे एग्जांपल दूँ जी कार्बन रो संख्या एन जगार मनकर दुई है
तो सी टू जदि कार्बन सी टू है दुईट कार्बन है तेल हाइड्रोजेन के दुई इंटु दुई दुई जो चार चार प्लस दुई के छ तो सिंपल आम हाइड्रोजेन संख्या हम छ तो मैंने सी टू एच सिक्स ये बनबो ओके सेपर इएन इएन फॉर्मूला है सी एन कार्बन जदि एन संख्यक थाए ताले हाइड्रोजेन टू एन संख्यक रहिबो तो ये भी सिंपल जदि आम ये हाइड्रोजेन मन रख जदि हाइड्रोजेन ए सरी जदि कार्बन मन कर दुईटी अच्छे सी जदि टू है हाइड्रोजेन हे टू इंटु एन ताने दुई दुणे चार ताने हाइड्रोजेन है चार तो ये प्रकार ये ओके नेक्स्ट आसवा वाईएन वाईएन फॉर्मूला रे कौन अच्छे सी एन एच टू एन माइनस टू जदि ये कार्बन दुई है तेल एच हे दुई दुणे मैंने दुई दुणे चार चार माइनस दुई है दुई अर्थात हाइड्रोजेन भी हम दुई सिंपल लॉजिक आ लॉजिक आम मन के रखा एएन रे मन रखी था सी एन टू एन प्लस टू ए फास्ट एएन टा प्लस टू वाईएन टा माइनस टू आ मझीरे खाली टू एन रो सिंपल मन रखा ये सीएन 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 सब कमन रहा एच एटी टू एन प्लस टू लास्ट है टू एन माइनस टू मझीटा खाली टू एन तो सिंपल एमती तीन टी आम मन रखा तो बर्तमान ये तीन टा को लेकर आम आ गोटे शब्द आमको ये मन रखा पड़ा तो आम एत मन रखीदेल जे एएन या सिंगल बॉन्ड थी आम एएन शब्द लगे डबल बॉन्ड थी इएन आठ थी वाईएन आर फॉर्मूला ये प्रकार रही तो ये गोटे कथा खाली आ गए मन रखा जो ये कार्बन रो संख्या दिखाई एन संख्यक कार्बन तार भी गोटे शब्द नामकरण आम मन रखा कौ प्रकार शब्द हे मैंने सी रे जदि गोटे कार्बन थे कौन कह दुईट कार्बन थे ये शब्द भी चेंज हो जाए तो कौ टाइप शब्द हे मुझक ये नेक्स्ट स्लाइड रे देखा देख तो ये प्रकार तो दिस इज नंबर ऑफ कार्बन ई डायग्राम भी तुम मानक वेरी इंपोर्टेंट एटा पूरा खाता रे मस्ट बनेब देख ये नंबर ऑफ कार्बन देख मन रख नंबर ऑफ कार्बन जदि गोटे रहिला ताले हम शब्द लगे मिथ ओके दुईटी रहिले इथ हला तीनटी रहिले प्रोप या को मन रखा हला तो नेक्स्ट जदि किछे परे हेबो ताले मुटा को फार्मूला भी बने देबी तो माने जदि इजीली मन रखा तो बट एबे जेहेतु मोर पाए किसी फर्मूला ना तो तुम सिंपल ही मन रख वन रे मिथ सेकेंड रे इथ थर्ड रे प्रोप फोर रे ब्यूट फाइव रे पेंट सिक्स रे हेक्स सेवेन रे हेप्ट एट रे ऑक्ट नाइन रे नॉन एंड टेन रे डैक ओके बही बोधे आई थिंक सिक्स जाए अच्छे तो तुमको एक्स्ट्रा सेवेन एट नाइन टेन मुझे देदेगी एमती तो टेन इलेवेन ट्वेल्व सब भी अच्छी तो बट आम प्लस टू जाए टेन जाए ही काफी तो आम प्लस टू को ध्यान रख कर भी देखने हाइड्रोकार्बन कारण ये प्लस टू भी अच्छे तो ये शब्द मानक मन रखी था आम आके नामकरण बोले काम आसो जो आम हाइड्रोजेन रो एग्जांपल रे ना देबा से समय ये शब्द मैंने आमको इजिली काम आसीज ओके सो देखा आम नेक्स्ट तो ये गोटे आम उदाहरण ना सिंपल उदाहरण जे सपोज मनकर तुमको पढ़ला जे इथेन रो संकेत लेख सपोज इथेन ओके ताले ओडियाटा छाड़ी देबा ये जो इथेन शब्द माने जो ओडिया रे लिखा है ताको आम बिल्कुल धरिबा नहीं खाली जानी था इथेन हला किंतु मेन हला ये इंग्लिश वर्ड इथेन ओके मुझे एनालीसीस कर देख तो इथेन को जब आम एनालीसीस करवा तो आम दुईट शब्द आसो गोटे इथ प्लस एएन ओके तो सिंपल है इथ प्लस एएन तो ये बर्तमान आम से आग्रे जहाँ पढ़ी ताको ये फर्मूला पकेबा तो प्रथम इथ अर्थ मुझे कही इथ मान टू टेबुल भी देखिपार इथ बेले टू ओके इथ रे ताले अर्थात है कार्बन संख्या केते रहिबो दुई ओके तो इथेन रो इथ रे कार्बन संख्या दुई है एएन एएन मैंने ये सिंगल बंध रे गोटे बंध सिंगल बॉन्ड है कार्बन कार्बन मध्य सिंगल बंध ओके मु कार्बन आउ हाइड्रोजन भितर कहूनी कार्बन आउ हाइड्रोजन भितर दुई बंध हो पारना इट इज नॉट पॉसिबल कहीं कारण हाइड्रोजन पाखे गोटे एक इलेक्ट्रॉन अच्छे दुई बंध त्रिबंध चान्स नहीं तो ये जो सिंगल बंध कहटा ओनली कार्बन रु कार्बन भितर ही सिंपल ओके तो देखा जे आम इथेन केमती लिखा जाए तो प्रथम आम
इतकी तो बुझीगलु। बर्तमान आम सूत्र आकार रे इथेन रो नामकरण कर मैं तार सिंबल बनवा। देख आई थिंक ये फर्मूला पड़ो कारण सिंगल बॉन्ड अच्छे एएनई अच्छे आम जानू एएनई रहा फर्मूला सी एन एच टू एन प्लस टू सिंपल। ओके तो प्रथम आम यू डिकोड करवा तार नामकरण तो होगा इथेन ताले तार संकेत मन रखा ताले आम सिंपल यस आम ठीक गेस कर सी जगह ये एन जगह किए र एन जगह रहा टू बिकज प्रथम वार्ड अच्छी इथ मन रख प्रथम वार्ड इथ इथेन रो इथ को मन रख इथ लगला मैंने सी है दुई। ओके तो देख सी तले लिख टू सिंपल फास्ट वार्ड टी वार्ड रो प्रथम जो तीन टी लेटर रेटा है नंबर ऑफ कार्बन है सेकेंड है बॉन्ड या बंध सिंपल नंबर ऑफ कार्बन देन बंध तो सी एन ताले इठी जेहेतु इथ लगी ताले नंबर ऑफ कार्बन है टू ताले सी टू। ओके जदि सी टू है ताले हाइड्रोजन संख्या केते रहबो कारण हाइड्रोजन हाइड्रोकार्बन हाइड्रोजन ताले हाइड्रोजन संख्या केते हेबो यस तमने मैथमेटिक्स पको तो ये जदि दुई है ताले एन एन जगह जब दुई दिगला ताले इठी केते हेबो दुई इंटु दुई दुई दुने चार चार दुई है छ यस ताले इठी देख हाइड्रोजन सिक्स दैट मीन्स एच सिक्स हम तो वर्तमान ये होगा तुम मानकर सिंबल ताले इथेन रो सिंबल है सी टू एच सिक्स। ओके ओनली कार्बन आउ हाइड्रोजन भितर ही बंध रही सी टू एच सिक्स। ओके वर्तमान तुम मानक एग्जाम क्वेश्चन आसब यार डॉट संरचना बनाओ तो डॉट संरचना के बनवा देख तो ये दुई प्रकार संरचना हम गोटे प्रथम स्केलेटन हम तापर है डॉट संरचना हम तो प्रथम मुझ तुमको स्केलेटन देखापुर डॉट संरचना देखी प्रथम आम आस स्केलेटन स्केलेटन बनवाटा बहुत सिंपल तुम जान प्रथम तुमको जितोटी कार्बन दे देख सिंपल आगो प्रथम ना को देख ना को दुई भाग रे भाग करदेव फर्मूला आकार रे तो जहाँ शब्द पाइल ताक प्रथम फर्मूला लिखिदेव किंबा धर तुमको फर्मूला दे थो ना बाहर कर बेले भी हो पार सिंपल मुझ नेक्स्ट वीडियो रे से देखेबी तुमको फर्मूला दे थो नामकरण आम के करा तो ये देख ये आम सिंबल पाइल सिंबल पाइला बेले बर्तमान सी तले टू अच्छे तो मैंने सिंपल कौन कर प्रथम दुईटी कार्बन लिखिदेव देख मुझ देखुचे एनिमेसन देख प्रथम गोटे कार्बन तापर आ गोटे कार्बन ए प्रकार दुईट कार्बन लिखिदेव बर्तमान दुईट कार्बन लिखा सरला जेहेतु आमको कौन कह सिंगल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड तो बर्तमान आम कौन कर दुईट कार्बन मध्य गोटे लाइन ड्र करदेव गोटे लाइन टाणी देला ताने दुईट कार्बन मध्य सिंगल बॉन्ड रहीगला सिंपल। ओके तो बर्तमान एवं आम बाकी सब कु फिलअप करवा तो विभिन्न टीचर मैंने विभिन्न विभिन्न प्रकार या बुझी था तो मुझे मोर हिसाब से मुझे बुझौ देख कनसेप्ट बुझ तो तुम्हें जेकोसी गोटे कार्बन रु तुम आग काउंटिंग स्टार्ट कर किसी टीचर कहती नहीं बाबू तुम्हें जिते गैप थी सब गोटे गोटे गार पकईदेव चारिड़क ये एक दो तीन चार पाँच छः जिते अच्छे गार पकईदेव हो गला तो बट से मेथडटा टी सब काम देव ना बहुत थर भूल हो जाए तो बेटर मुझे तुमको आउ गोटे मेथड बताऊँ से प्रथम सी को जेकोसी गोटे सी को प्रथम आम टार्गेट ना मन कर ये सी को धर तो सी र चारिड़ को आम फिलअप करवा एक दो तीन सब चार पट को देखा तो प्रथम गोटे सैड्रे आम देख लु गोटे लाइन पड़ी गोटे लाइन को आम दुई बोल धरवा सिंपल लॉजिक देख सी ताले ये गोटे गार ताने सी रे के रहा दुईट कार्बन ताले एक दुई देख एम गणव देख के सी एक दुई ए कार्बन को देख एक दुई ताले बर्तमान ताकूटे गोटे दरकार तीन चार है गोटे गोटे गार दे दुई दुई गणु थो एक दो अलरेडी ये गार पड़ी एक दो तीन चार ताले एपटे गोटे पड़ो यस पाँच छः तले गोटे पड़ा सात आठ ताले ए प्रकार आठ संख्या आमको करार अच्छे गोटे गोटे कार्बन को होगा कार्बन रठटी गार पड़गला सिंपल गोटे गोटे गार मैंने गोटे गोटे बंध। ओके बर्तमान ए कार्बन को आस ए कार्बन रखिपार लेफ्ट गोटे अलरेडी गोटे गार पड़ी ताने दुई अलरेडी काउंटिंग कर ए कार्बन पर कौन एक दो दे गोटे गार तीन चार आ गोटे गार पाँच छः आ गोटे गार एटी सात आठ हो गला सिंपल तो ये प्रकार काउंटिंग करी करी केबे भी सेम से मेथड अप्लाई करिबा नहीं जे जेतोटी साइड साइड अच्छे सब गार पके दियो नो बिल्कुल रॉन्ग तो तुम मैंने से हिसाब से जमी कहली से काउंटिंग करी करी प्रैक्टिस करिबो आ 100% तुम जेकोसी हाइड्रोकार्बन रो
क्रैक आराम रे करी दे परबो हला तो ए प्रकार गारो दे देबो वर्तमान तमर ड्यूटी हला जेतोडी तमे गारो देचो सेतकिडी तमे हाइड्रोजन एठी फिल अप करबो ओके व्हाई हाइड्रोजन काहे कि कारण ए सब हाइड्रोकार्बन ऊपर ही डिस्कशन होती हाइड्रोजन ओ कार्बन ताले चलो हाइड्रोजन सब फिल अप करो ओके तो फर्स्ट इठी उडे एच इठी उडे एच इठी उडे एच हाइड्रोजन इपोटे उडे हाइड्रोजन इठी उडे हाइड्रोजन एंड इठी उडे हाइड्रोजन सिंपल ओके तो वर्तमान ये पूराटा हो गला तुम मानकर स्केलेटन मैप या स्केलेटन स्ट्रक्चर जहाँ भी कह तो ये जो स्केलेटन स्ट्रक्चर देखिबा आमर ये जो फॉर्मूला हिसाब रे ठीक अछि कि नहीं ताले फॉर्मूलाटा ओके बोल कर धरा जइबो तो देखो सी टू यस आमर ये पूरा स्ट्रक्चर रे सी टू कार्बन दुईटी ताले एच रो संख्या देखिबा एच तो लगे तो लिखा जाए सिक्स देखिबा छटी हाइड्रोजन है लगे एक दो तीन चार पाँच छ यस करेक्ट ताले सी टू एच सिक्स ये फॉर्मूला ठीक अच्छे ओके तो नेक्स्ट नेक्स्ट आम देखा यार डॉट संरचना केमती बनवा एक स्केलेटन को देख कर डॉट बनवा ताले प्रथम तुम स्केलेटन बनईदेल तो मुझे नेक्स्ट पेज रे इठी इथेन ना भी रखिदेली तार संकेत भी रखिदेची आउ बहुत खुशी कथा ये मुझे स्ट्रक्चर भी तुम मानक रखिदेची देख यस तो ये स्केलेटन मैप भी इठी रहीगला बर्तमान यहाँ देखिकी स्केलेटन मैप को देख कर आम डॉट संरचना बनवा डॉट संरचना प्रथम तुम कार्बन पर ही बनइब तापर हाइड्रोजन फिलअप कर सिंपल है तो आम पाखे देखिपार आम दुईट कार्बन अच्छे तो प्रथम दिस इज वन कार्बन देख गोटे कार्बन रखिदेली कार्बन रखीदेला ता साइड आउ गोटे कार्बन अच्छे तो ताको इंटरसेक्टिंग कर जेहेतुटा ये हे आम सहभाजन हुए तो से गोटे कार्बन रहीगला एक प्रकार इंटरसेक्टिंग देखिपर जो कमन एरिया बनीगला सिंपल कार्बन कार्बन दुईट कार्बन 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 पाखेपाखे रखीदेली बर्तमान ये जो जिते आड़े आम देखिपार यार येपटे गोटे है नर्थ आड़े साउथ आड़े या ईस्ट वेस्ट ये चारिड़े आम बन चलिए ताले ये पटे गोटे आम हाइड्रोजन रखा देख यस ये गोटे हाइड्रोजन रखीद ये साइड रे इंटरसेक्टिंग कर प्रकार क्रॉस करपर से पटे ये हाइड्रोजन ये पटे गोटे रखा ये सॉरी हाँ चल जो एनिमेशन एनिमेशन प्रथम मुझे याड देदेली ये गोटे बनईदेली बर्तमान येपटे गोटे हाइड्रोजन यस ये गोटे हाइड्रोजन ताले बर्तमान येपटे गोटे देवा ये देखिपार इे है यस ये गोटे हाइड्रोजन बर्तमान जापार यार तल्क गोटे हाइड्रोजन रोह मैंने ये पाखे गोटे हाइड्रोजन यस ये गोटे हाइड्रोजन देन आउ बुझिपार ये ये कार्बन रले देख गोटे हाइड्रोजन ताले एठी गोटे हाइड्रोजन यस एठी गोटे हाइड्रोजन दे देल नेक्स्ट इे गोटे हाइड्रोजन यस देख एठी गोटे हाइड्रोजन होगा हाइड्रोजन तो बर्तमान ये सब डॉट पकेबा ओके डॉट केमती पकेबा डॉट रो गोटे रूल्स अच्छे वो फास्ट ये गोटे फास्ट वीडियो बोल मुझे रूल्स बतई दूसरी नेक्स्ट एनिमेशन रहा बतेबी ना रूल्स है गोटे जातिर पाई समान टाइप डॉट या क्रॉस देव आम जानू या तो आम डॉट या तो क्रॉस देवा तो मुझे प्रथम कार्बन पर देखिए देख ये जो बॉन्डिंग होती ये जो दुईटा मझीरे ये जो कॉमन एरिया देख एटा कार्बन रो एरिया आउ ए कार्बन रो एरिया तो से ए मझीरे जो डॉट पकेबा एटा समान संकेत पकेबा आइदर क्रॉस या तो डॉट तो मुठी क्रॉस देली देख गोटे क्रॉस देली ता मझीरे आ गोटे क्रॉस देबी ओके सरला मु काहेकि दुईटी खाली क्रॉस काहेकि देली कारण कार्बन कार्बन मझे देखि पारछ गोटे गार पड़ी गोटे गार माने सिंगल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड कहले ओनली दुईटी इलेक्ट्रॉन सहभाजन हेबो ए ऑलरेडी मु बुझैछि तो से गोटे गार जेहेतु दुईटी मझीरे अछि तो मुझे दुईटी क्रॉस देली वाय दुईटी खाई कहीं क्रॉस दिहला बिकज कार्बन टू कार्बन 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 भितर से ये कार्बन भी क्रॉस देव ये कार्बन भी गोटे क्रॉस देला ठीक अच्छे क्रॉस ओके देन तापर आम आसवा जेकोसी गोटे साइड स्टार्ट कर एपटे देख इटी जो ये जो क्रॉसटा तो आम सिंपल कही पार ये क्रॉसटा इटी जो जो सहभाजन है ये कार्बन तार जो आ गोटे इलेक्ट्रोन इटी देला क्रॉस आकार रे ताको तापाय मु क्रॉस चिन्ह देली वर्तमान यस आम ठीक गेस करथिबा वर्तमान हाइड्रोजन भी तार गोटे देव इलेक्ट्रोन ताले हाइड्रोजन ताको डॉट आकार रे देछि तो हाइड्रोजन पय आम डॉट चिन्ह देलु आ कार्बन पय आम क्रॉस चिन्ह देलु ताले बुझि गेलो ताले ए जो इंटरसेक्टिंग हेतिबो एठी गोटे डॉट गोटे क्रॉस पड़िबो तो यस तो वर्तमान आम यस ठीक बुझि पारथिबो एठी जो हाइड्रोजन अछि एठी भी देखो गोटे डॉट पड़ला ए डॉट टि के देला ए हाइड्रोजन बर्तमान एठी गोटे क्रॉस पड़ क्रॉसटा किए देव ये जो कार्बन ओके तो ये चार्टी अच्छे ना गोटे एठी देला ये गोटे देखे दे तो नेक्स्ट एठी के चल ये देख यस गोटे डॉट किए देला हाइड्रोजन देला तो बर्तमान ये कार्बन भी गोटे देव ये जो कार्बन यस ये गोटे क्रॉस देला देन ये पाक ये गोटे डॉट हाइड्रोजन देला आउ ये कार्बन गोटे क्रॉस देव फिर ये जो गैप्रे ये गोटे डॉट हाइड्रोजन देला
फिर ये गोटे क्रॉस देला कार्बन, ये गैप रे हाइड्रोजन गोटे डॉट, देन कार्बन गोटे क्रॉस, सिंपल। तो ये जो बाहरे बाहरे जोड़ा रहा ये गोटे डॉट गोटे क्रॉस, किंतु मझीरे जोड़ा रही दुईटी क्रॉस। बर्तमान आम गणीदेबा जे समस्ते सैटिस्फाइड कि, तो जमी प्रथम ये कार्बन को देख, ये कार्बन रो पूरा आठटी है कि नहीं देख, ये जो मझीरे गोटे बंडिंग है एक दो, ये दुईटी तीन चार, ये पाँच छः, सात आठ, यस ये कार्बन कम्प्लीट। बर्तमान आम लेफ्ट लेफ्ट साइड कार्बन देखा, या को एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ओके ये भी खुश। बर्तमान हाइड्रोजन को गणी नेबा, ओके दुईटी कार्बन ठीक अच्छे, अष्टक नियम पाइले हाइड्रोजन को देख, ये हाइड्रोजन को ओके एक दो दुई हाइड्रोजन खुश, ओके ये आम भाबा अरे कार्बनटा आठटी है से खुशी होती, हाइड्रोजन केमी खुशी हो गला दुईटी मिलला नो, कारण हाइड्रोजन जानी था हाइड्रोजन पाखे गोटे मात्रा का कक्ष थाए, आम जानी गोटे कक्ष जो थाए जोटा फास्ट कक्ष तार कैपासीटी है दुई, अर्थात दुईटी मिलने भी से अष्टक नियम लाभ कर, तार अर्थ नुह खाली आठटी थी हम तो ये जेहतु तार गोटे कक्ष आ तार गोटे कक्ष कम्प्लीट दुईटी पाइबा द्वारा हाइड्रोजन ठीक अच्छे, या सैटिस्फाइड ओके। तो सेमती ये सब हाइड्रोजेन से देखिपार सब हाइड्रोजेन दुई दुईट पाई तो मुझे गणी भी ना बिकज टाइम हो तो ये प्रकार, तो सिंपल ये प्रकार आम डॉट डायग्राम बन पार, होप सो तुम आराम करदे पार ओके। तो ये जो हाइड्रोकार्बन टी यामें ये प्रकार मान नामकरण भी करें, खाली सी टू एच सिक्स न लिखिकी ये प्रकार सी एच थ्री मझीरे हाइपेन देन सिंगल जेहेतु सिंगल बंध सिंगल सी एच थ्री ये भी लिखिपर, तो ये हाइपेनटा को हटे भी पार सी एच थ्री भी लिखिपर, तो वाय सी एच थ्री कहीं सी एच थ्री केमती है देख, जदि आम ए कार्बन को देखा तेल ए कार्बन को घेरी देखिपर तीन टी हाइड्रोजेन रही गोटे सी पाई एच थ्री मझे एज यूजुआल हाइपेन रहा तापर ये जो कार्बन पर देखिपार्छ ये तीन टी हाइड्रोजेन तो ये सी एच थ्री ये सी एच थ्री ये सी एच थ्री तो ये प्रकार। तो नेक्स्ट आम आ गोटे उदाहरण नवा से प्रोपेन ओके, तो ये ओडिया लिखी दिखाई प्रोपेन बट आम आमपाई इंग्लीश शब्दा आम इम्पोर्टेन्ट प्रोपेन, तो ये आम जदि डिवाइड करवा प्रथम आम शब्द आसला प्रोप प्रोप तापर आसब एन सो आम प्रथम वर्डा है प्रोप, तो देख प्रोप एन तो आम भाग भाग करवा तो प्रथम प्रोप प्लस एन, तो आम जानी प्रोप कहले आम कार्बन संख्या तीन बान को बुझे आन कहले यस इट इज सिंगल बॉन्ड, तो एक बंध को बुझेब ताहले सेम फॉर्मूला आसब सी एन एच टू एन प्लस टू फॉर्मूला लग, ताहले से हिसाब से देखले सी प्रे आम एन जगार रखिलु तीन कारण तीन टी कार्बन रहा सी एच थ्री, तापरे जो हाइड्रोजेन आसब हाइड्रोजेन यस तो मैंने ठीक चिंता करेटा एट कहीं एट कारण आम देखे जो थ्री है तो टू एन तामने दुई इंटु तीन तीन दुने छः छः प्लस दुई हेले सात आठ, तो ये प्रकार सी एच सी थ्री एच एट, तो ये प्रकार आठटी हाइड्रोजेन हो गला ओके। तो बर्तन आम स्ट्रक्चर देखा केमती टाइप बना हो, तो आम सिंपल कौन करवा प्रथम तीन टी कार्बन को सीधा सीधा लिखिदे एक दुई तीन, ए प्रकार प्रथम आम तीन टी कार्बन को सीधा सीधा लिखिदेल, तो ये तीन टी कार्बन पर नेक्स्ट आम तो जेहेतु सिंगल बंध अच्छे तो समस्त मझे गोटे गोटे लाइन पकईद एक ये गोटे लाइन दुई, तो ये प्रकार आम सिंपल गोटे गोटे लाइन सिंगल बंध पकेबा सिंगल बंध। तो बर्तमान जमी मुझे फर्मूलाटा कही आम गोटे साइड रू गण स्टार्ट करवा आईदर ए साइड रू ना ए साइड रू, तो ठीक अच्छे लेफ्टा ही सी ठीक हो लेफ्ट साइड रू, तो ये स्टार्ट करवा तो ऑलरेडी फर्मूला भी कहे जो गोटे कार्बन पर जो साइड रे गोटे गार थी ताको आम दुई बोली पढ़ा गोटे गार को दुई, तम ये कार्बन को हिसाब करवा एक दो देन ये गोटे तीन चार एपट रहा पाँच छः तल को रहा सात आठ, ओके ये आठ टी होगा। बर्तमान सेकेंड कार्बन को जीवा ए कार्बन रे देख ए कार्बन रे एपटे गोटे गार अच्छे तो एक दुई ए कार्बन रो ए साइड गोटे अच्छे तमें तीन चार ऑलरेडी चार टी हो जा, तो बर्तमान एपटे है पाँच छः इटि है सात आठ, ओके ये आम माइंड गोटे क्वेश्चन आसपा कि आम एपटे गोटे भी तो दे पारे ये पाखे बट नहीं आम सब एत 90 डिग्री ये एंगल रे हिं दिया जिवो माने इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हे ये जो गैपटा सब सामान भाग रे हो,
देन इ कार्बन को आस लास्ट कार्बन एपटे देखी पार गोटे गार अच्छे मैंने एक दो देन इटी गोटे तीन चार एपटे पाँच छे रहा सात आठ तो ये भी आठ सब ये तो बर्तन आम जितोटी गार हो तार मैंने एज मानक सब या सैड रे सब हाइड्रोजेन फिलअप करवा एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ ताहले आठ टी हाइड्रोजेन ये फिलअप एंड यस आम सिंबल भी से हिसाब से देखो सी थ्री एच एट तो हाइड्रोजेन आठ टी हाइड्रोजेन ये फिलअप जहाँकि तीन टी कार्बन पाए ओके तो ये प्रकार आमर ये है स्केलेटन डायग्राम हो गला या स्केलेटन मैप तो जहाँ भी कही पार तो वर्तमान या नहींक्री आम मैंने डॉट संरचना तैयारी करवा तो ये तुम मन स्केलेटन मैपटा सामने रखी दिया गला तो बर्तमान या देखिकी आम डॉट बनवा तो ये भी सेमती एक दो तीन प्रथम तीन टी कार्बन को सिंपल आम इंटरसेक्टिंग करदे तो प्रथम गोटे कार्बन ताको इंटरसेक्ट करें कार्बन डायग्राम बनईदे देखिपार ये गोटे कमन एरिया बनीगला सेमती ये आउ गोटे कार्बन ये भी गोटे कमन एरिया जो आम सह संयोज्य बंध हे ये प्रकार प्रथम तीन टी कार्बन सीधा लिखिदे तापर नेक्स्ट आम जेकोसी गोटे सैड्रु हाइड्रोजेन दे चलिबा देखिपार ये सैड्रे मैंने राइट हैंड सैड्रे गोटे हाइड्रोजेन सो ये गोटे हाइड्रोजेन तापर ये पटे गोटे है ये ओके ये सैड्रु बटम सैड्रे गोटे हाइड्रोजेन ये गोटे देन एयर भी सेमती बटम सैड्रे गोटे हाइड्रोजेन तापर एयर गोटे हाइड्रोजेन ओके ये जो हाइड्रोजेन हाइड्रोजेन रो गैप अच्छे ये मेन्टेन करार अच्छे ये दुईटा लगे न जीवार अच्छे तो से हिसाब से टे डायग्रामा बनब टे छोट हेले ठीक आउ एटी देन एपटे देखिपार जो कार्बन रो रिंगटा टे बड़ बनईदेव आउ हाइड्रोजेन रिंगटा टे छोट आकार बनब तो ये गोटे हाइड्रोजेन देन ए सैड्रे गोटे हाइड्रोजेन ये पाखे गोटे हाइड्रोजेन देखिपे गोटे हाइड्रोजेन अच्छे देन इटी ऊपर आड़े गोटे यस ये गोटे हाइड्रोजेन तो बर्तमान सब एम डॉट सब फिलअप करवा या इलेक्ट्रोन फिलअप करवा इलेक्ट्रोन को आम रिप्रेजेंट करवा एट द क्रॉस या तो डॉट रे ओके तो कार्बन को आम रिप्रेजेंट करूँ ये क्रॉस रे तो यू स्टार्ट कली गोटे क्रॉस दुईटी क्रॉस ओके दुईटी कहीं दिहला कारण ये दुईटी कार्बन मध्य एक बंध मान दुईट इलेक्ट्रोन तो देखिपार दुईट इलेक्ट्रोन ये सेयरिंग है तो बर्तमान ये जो गैप अच्छे ये भी एक दो ये भी दुईट इलेक्ट्रोन सेयर हो गला तो ये कहीं खाली क्रॉस दिहला बिकज ये ओनली कार्बन टू कार्बन हो तो बर्तमान ये जो गैप देखा ये देखिपार गोटे क्रॉस क्रॉसटा किए दे ए कार्बन आउ बर्तमान ये हाइड्रोजेन रर्तमान रोल आसीगला तो हाइड्रोजेन ये डॉट देव कारण ये भी इलेक्ट्रोन ये भी क्रॉस भी इलेक्ट्रोन डॉट भी इलेक्ट्रोन खाली एतक ये क्रॉस आउ डॉट देवार उद्देश्य है जे जना पड़ो जे अलग अलग जनकर इलेक्ट्रोन तमें ये डॉट है हाइड्रोजेन इलेक्ट्रोन क्रॉस है कार्बन इलेक्ट्रोन ओके दुई जन ये सहभाजन है तो बर्तमान ये पाखे देख ये गोटे हाइड्रोजेन डॉट देला आउ आउ क्रॉस ये कार्बन गोटे क्रॉस देला बर्तमान ये हाइड्रोजेन गोटे क्रॉस देला तो ये हाइड्रोजेन ए आमर हाइड्रोजेन गोटे डॉट देला ये कार्बन गोटे सॉरी हाइड्रोजेन गोटे डॉट देला आउ कार्बन गोटे क्रॉस देला फिर ये देखिपार हाइड्रोजेन गोटे डॉट देन कार्बन गोटे क्रॉस देन ये फिर पुणी हाइड्रोजेन गोटे डॉट आउ ये कार्बन गोटे क्रॉस देन ये फिर कार्बन गोटे क्रॉस एंड हाइड्रोजेन गोटे डॉट फिर ये आम ये जो डॉटा हाइड्रोजेन आउ ये है कार्बन तो सिंपल तो ये आम देखने जे ये कार्बनटा देखा अष्टक नियम लाभ कला कि ना एक दो तीन चार पाँच छत आठ तमें ये होगा हाइड्रोजेन सेमती एक दुई दुईट सब हाइड्रोजेन देख दुई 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 समस्ते पाईगले आउ कार्बन मान से आठटी पाईगले एक दो तीन चार पाँच छत आठ तो मिडिल रे भी सेमती समस्ते आठ टी इलेक्ट्रोन आउ हाइड्रोजेन सब दुईट इलेक्ट्रोन फिलअप हो गला बर्तमान यार आम आईयूपीएसी नामकरण करवा आईयूपीएसी है इंटरनेशनल यूनियन फॉर प्योर एंड अप्लाइड केमिस्ट्री जे कि सब नामकरण मानक ये जो प्रोपेन जो शब्द प्रयोग करा कराई ये से माने ही नामकरण करती तो ये सिंबल भी से माने देवे तो ये सिंबल है देखिपार CH3 CH2 CH3 केंती है यहाँ नामकरण देख प्रथम तुम ये कार्बन को देख लेफ्ट आड़े गोटे कार्बन सहित देखिपार तीन टी हाइड्रोजेन अच्छी तो सी
सांगे एच थ्री यस तीन टी हाइड्रोजन देन गोटे हाइपेन ये हाइपेन नदेले भी चलो हाइपेन किसी जगह हाइपेन दि जाए तो हाइपेन हाइपेन पर देखिपार आमें तापर रहिला सी सी सहित दुईटी हाइड्रोजन अच्छे तो ये यस सी एच के एच टू देखिपार यहाँ नेक्स्ट आ गोटे लास्ट गोटे हाइड्रोजन ए कार्बन अच्छे देखिपार कार्बन ये एक दो तीन तो ये सी सहित एच थ्री तो ये प्रकार आम नामकरण हो तो ये प्रकार सिंगल बॉन्ड रही था होप्सो तुम ये बुझीपार नेक्स्ट क्लास रे आम डबल बॉन्ड आउ ट्रिपल बॉन्ड उपरे डिस्कशन करिबा थैंक यू धन्यवाद।